वेलकम बैक दोस्तों, मैं टेक्निकल सोनू लेकर अपनी नई वीडियो। और आज मैं डिट्सी लो फ्लोर एसी बस की इंजन अल्टरनेटर बेल्ट को चेंज करूँगा। ये देख सकते हैं आप कितनी ज़्यादा क्रैक हो रही है। ये आप देख सकते हैं हमारे पास नई बेल्ट है कमिंस की वी बेल्ट रिब्ड, और ये जेन्युइन पार्ट से आप देख सकते हैं कमिंस का। और इसे हम चेंज करेंगे, नई बेल्ट लगाएंगे अभी। और मैंने अभी ये ओपन कर दिया, इसे बाहर निकालेंगे नई वाली बेल्ट को। और ये आप देख सकते हैं नई बेल्ट, इसे अभी मैं फिट करूँगा पुरानी बेल्ट उतार के। ये आप देख सकते हैं मैंने इसकी जो पुरानी बेल्ट है वो अभी उतार दी है और नई बेल्ट हम फिटमेंट करेंगे अभी। और पाना यहाँ लगा दिया है ग्रेडेड पुली में, और यहाँ से मैं घूमूंगा। ये देख सकते हैं आप, ये हमारी जो क्रैंक पुली है वो घूम रही है। और ऐसे ही से पूरी घुमा के हम डंपर पुली की तरफ कर देंगे। ये देख सकते हैं ये वाला हिस्सा जो है अंदर की तरफ जा रहा है, और सही में से पूरी बेल्ट को अंदर करके और चढ़ाने वाला पुली। देख सकते हैं मैंने नई वाली पुली जो है डंपर पुली की साइड अंदर की तरफ कर दी है, और अभी इसे लगाएंगे। सही लगी हुई है, और अभी यहाँ से इसे उठा करके और हम इसे फिट। मैंने इसकी जो नई बेल्ट वो चढ़ा दी है, चेंज कर दी हमने, रिप्लेसमेंट कर दिया है।